चिकन काली मिर्च कबाब बनाने के लिए सबसे पहले चिकन के टुकड़ों को अच्छी तरह से धोकर एक बाउल में रखें। उसके बाद बाउल में अदरक लहसुन का पेस्ट, दही, जीरा पाउडर, धनिया पाउडर, गरम मसाला, काली मिर्च, तेल, नींबू का रस और नमक डालकर सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिला लें। फिर बाउल को किसी ढक्कन से ढककर लगभग 1 घंटे के लिए फ्रिज में रख दें। 1 घंटे बाद चूल्हे पर पैन रखें और उसमें तेल गर्म करें। तेल गर्म होने पर उसमें चिकन के मैरिनेटेड टुकड़े डालें और 10 मिनट तक अलट पलट कर सेकें। चिकन अच्छे से पकने के बाद उसे प्लेट में निकालें और नींबू के साथ सर्व करें। आपका चिकन काली मिर्च कबाब तैयार है।